हेलो गाइस एंड सो वेलकम बैक टू रोवर रिव्यूज़। और क्या हाल है आप सबके। भाई मैं बहुत बढ़िया हूँ और आज मैं आपके लिए यार एक एनिमे रिकमेंडेशन प्लस रिव्यू लेके आया हूँ। आई मीन लाइक आई विल बी sharing my opinions on this recently released and the most awaited anime of 2022, Chainsaw Man. Well guys, ये आ चुका है और मैं भाई इतना खुश हूँ सच्ची में। आई वॉज वेटिंग फॉर दिस एनिमे, नॉट गोना लाई। दिस एनिमे, इसका ट्रेलर देख के भाई आई वॉज लाइक दिस इज गोना बी ए मास्टरपीस सीरियसली इन द होल एनिमे इंडस्ट्री, क्योंकि इसकी मेकिंग और जो इसके फ्रेम्स के शॉट्स भाई इट्स जस्ट माइंड ब्लोइंग यार। लाइक समटाइम्स इवन आई वाज थिंकिंग ब्रो इज दिस रियल, कि ये रियल है। And seriously it was just like crazy. So yes, let's begin. So yes, before beginning, by Chainsaw Man is just crazy. First of all, मैंने स्टार्टिंग में ही इतना कुछ बता दिया। मुझे अभी भी बताने की ज़रूरत नहीं। बट जो इसका म्यूज़िक, इसकी आर्ट स्टाइल, आर्ट वर्क और लो एंगल शॉट्स और जो शॉट्स लिए इसमें वो, और वॉइस एक्टिंग, दीज थिंग्स टॉप क्लास मैन। इट्स जस्ट अनडिनाइबली ग्रेट। सीरियसली चेनसॉ मैन की मुझे खासी थी उसका कॉन्सेप्ट, उसकी वे ऑफ प्रेजेंटेशन और उसकी पर्सोना इज़ जस्ट क्रेजी मैन। और यार ये मैं एग्जैजरेट करके बोल रहा हूँ बट आई एम डैम श्योर कि अगर आप में से कुछ लोग एनिमे नहीं फॉलो करते, इवन इफ़ यू वॉच इट, आई एम प्रीटी श्योर यू विल बी हुक्ड। क्योंकि आप सोचेंगे लाइक आई एम लाइक या दैट्स समथिंग I think is enjoyable. And yes, obviously the content is enjoyable. मैंने स्पेशली इसके लिए क्रंची रोल लिया भाई। मजाक नहीं कर रहा, सिर्फ इसके लिए। एंड भाई ये सच्ची में 2022 का मोस्ट अवेटेड एनिमे होने के साथ साथ इसकी जो आर्ट स्टाइल और जो शॉट्स इसमें जो इस तरीके से हमें दिखाए गए हैं भाई, इट्स आउट ऑफ दिस वर्ल्ड ब्रो, इट्स आउट ऑफ दिस फकिंग वर्ल्ड सीरियसली। और सबसे क्रेजी बात भाई, इसका कॉन्सेप्ट, आई एम नॉट गोना लाई, द कॉन्सेप्ट इज़ जस्ट ग्रेट। और अगर मैं आगे बढ़ूँ भाई, मैं अगर आगे बढ़ता हूँ, सो आई थिंक सीरियसली दिस एनिमे इज़ जस्ट ग्रेट। वॉइस एक्टिंग मुझे बहुत अच्छी लगी भाई, आई एम नॉट गोना लाई, द वॉइस एक्टिंग वॉज ग्रेट। दे किल्ड इट। द डायरेक्टर ऑफ दिस शो, हैट्स ऑफ, you did an amazing job. I seriously like hail that person, man. Hail this guy. Seriously hail this person. He did a great job. और जो है भाई जिन्होंने इस पर काम किया है ना, जिन्होंने इस शो, इस एनिमे के आर्ट स्टाइल पे काम किया भाई, हैट्स ऑफ टू यू। इट्स जस्ट सो ग्रेट टू सी बाउंड्रीज बीइंग ब्रोकन इन एनिमे, लाइक शॉर्ट बाउंड्रीज एनिमे में तोड़ी जा रही हैं। इट्स जस्ट ग्रेट। और भाई जो लो एंगल फुट शॉट था यार, इट वॉज जस्ट माइंड ब्लोइंग। इट वॉज लाइक ब्रो, ट्रेलर में भी और शो में भी। इसके पहले फ्रेम से लेके भाई लास्ट फ्रेम तक मैं हुक था। एंड दिस इज़ अ ग्रेट एनिमे, यू शुड वॉच इट, यू शुड प्रॉब्ली वॉच इट, यू शुड गिव इट यू शुड गिव इट अ वॉच एंड इट विल नॉट डिसअपॉइंट यू। आई एम टेलिंग यू सीरियसली, इट विल नॉट डिसअपॉइंट यू। और बात करते हैं भाई इसके कॉन्स की। यार मुझे इसके घिसे पिसे डायलॉग्स नहीं पसंद आए सीरियसली, आई एम नॉट गोना लाई। एनिमेज में कुछ डायलॉग्स बहुत ज़्यादा वो हो जाते हैं, लेट्स से एग्जैजरेटिंग से हो जाते हैं, एंड आई जस्ट डोंट लाइक इट। बट येस, मेरी एक बहुत पहले एक जो एनिमे कल्चर फॉलो करता है बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा इंथुइस्ट है, जो एनिमे इंथुइस्ट, उससे मेरी है ना एक बहुत पहले डिबेट हुई थी कि एनिमे में बाउंड्रीज तोड़ सकते हो आप, ऐसा नहीं है मेकिंग की। बट यार हाँ, अब मुझे बिलीव हो चुका है कि यू कैन ब्रेक, एंड येस इट्स हार्ड टू ब्रेक बट यू कैन ब्रेक। So at the end guys, I'll give it a 9 out of 10. You should watch it. Seriously, it's just great. And अगर बात करता हूँ मैं आगे जाके, I don't have anything else to say. This was pretty much it. So yes, thank you guys for watching Rover Reviews. And until next time,
just take care, be well. I'll see you soon. Hit the bell icon, subscribe, like and share the video. कमेंट्स में मुझे सच्ची बताइए अगर आपने देखा है, कैसा लगा चेनसॉ मैन. Rover reviews. See you soon. Over and out.